Hello student, welcome to e-learning, and today I'm Alok in front of you to tell you the first poem of your chapter, that is The Frog and the Nightingale, and the summary of the poem. Once upon a time, एक बार की बात है, there lived a frog, एक मेंढक रहता था in a place, ऐसी जगह पे जिसको हम बिंगल बॉग कहते हैं. He croaked all night. सारी रात उसे क्रॉक करना होता था. सारी रात वो क्रॉक करता रहता था. In a loud, unpleasant voice. बड़ी तेज आवाज में जो किसी को पसंद नहीं आती थी. The other creatures in the bog hated his voice. बॉग में जो दूसरे क्रिएचर रहते थे वो सब उससे नफरत करते थे. They used every possible means to quainten him. उन्होंने हर तरीका अपनाया कि वह इसकी आवाज से छुटकारा पा सकें. But the frog was determined to display his skill at singing. लेकिन वो तो पूरी तरीके से determined था उन्हें शो करने के लिए अपने सिंगिंग स्किल को. So they had to bear with it. और उसे उन सबको ये सब झेलना पड़ता था. One moonlit night, और एक रात जब चांद निकला हुआ था, a nightingale perched, एक नाइटिंगेल आकर वहां पर ठहरती है, and upon the sumac tree, and began to sing her melodious song, और अपना खूबसूरत गाना गाने लगती है. The frog was dumbstruck. उसकी आवाज सुनकर फ्रॉग जो था एकदम से निशब्द रह जाता है. All the other creatures in the bog cheered. जितने भी बॉग के अंदर जानवर थे वे सभी उसके गाने को चीयर्ड करते हैं. And clap to hear her beautiful song. और तालियां बजाते हैं उसके खूबसूरत गाने के लिए. The nightingale was not used to such applause. नाइटिंगेल को इस तरीके के अपलॉज की आशा नहीं थी, ना ही उसको ऐसी आदत थी. Urged by their applause, और जब उसे अपलॉज करके अर्ज किया जाता है, she kept singing. वो अपना गाना चालू रखती है. The whole night, पूरी रात, without a break, बिना कोई ब्रेक लिए. The next night, और अगली ही रात, the nightingale was getting ready to sing. जब नाइटिंगेल गाना गाने के लिए तैयार हो रही थी, suddenly the frog came. अचानक फ्रॉग वहां आता है there and introduce himself as the owner of the tree. और उससे अपना इंट्रोडक्शन देता है कि वह इस सुमेक ट्री का मालिक है. He boasted, और वह काफी बढ़ चढ़कर बातें बताता है, that he had been long known for his beautiful deep singing voice, कि वो काफी समय से अपनी लंबी और खूबसूरत आवाज के लिए जाना जाता है. And the nightingale asked him if he liked her song. वो उससे पूछती है कि क्या उसे उसका सॉन्ग पसंद आया, उसका गीत पसंद आया. The frog commented. इस पर फ्रॉग जो है मेंढक है कमेंट करता है that it was not so bad, कि वो इतना बुरा नहीं था, but it was far too long, लेकिन बहुत लंबा भी था. The technique was fine, और जो इसकी टेक्निक है वो ठीक है, he said, but it lacked a certain forces, लेकिन कुछ फोर्स लगाने की इसमें कमी है. The nightingale was greatly impressed, और जो नाइटिंगेल थी इससे बहुत ज्यादा इंप्रेस हो जाती है by his comment, उसके कमेंट से. He offered to train her, और वो कहता है कि वो उसे ट्रेन कर सकता है, so that she could sing even more beautifully, और फिर वह इससे भी बेहतर गाना गा सकेगी. The nightingale accepted his offer firmly, और वह नाइटिंगेल उसकी इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेती है. Thus inspired, the nightingale sang more beautifully than ever before, और वो उसको इंस्पायर करता रहता है कि वो इससे और ज्यादा खूबसूरत गाए इससे पहले जो उसने नहीं गाया था. Soon she became famous, और जल्दी वो बहुत फेमस हो जाती है. And creatures from miles around came to hear her song, और बहुत दूर दूर से क्रिएचर्स आते हैं उसके एक गीत को, उसके गाने को सुनने के लिए. The cunning frog charged an admission fee, और ये जो चालाक फ्रॉग था इस पर वो फीस चार्ज करता है, टिकट लगा देता है from them, and thus earn a lot of money from these concert, और इस कंसर्ट से वो बहुत सारा पैसा अर्न करता है. The heartless frog made the nightingale rehearse too much, और ये heartless frog उस नाइटिंगेल से बहुत ज्यादा रिहर्स कराता है. Even in the rain also, जब बारिश हो रही हो तब भी वो उसे गाने के लिए कहता रहता है. As a result, और इसका नतीजा ये निकलता है, her voice lost its beauty, उसकी वॉइस अपनी ब्यूटी खो देती है. And the other creatures stop coming to hear her song, और जो दूसरे क्रिएचर हैं वो भी उसका गाना सुनने आना बंद कर देते हैं. The nightingale felt miserable, और अब नाइटिंगेल काफी मिजरेबल समझती है, महसूस करती है. Her ears were now used to applause, क्योंकि अब उसके कानों को आदत थी अपलॉज सुनने की, दूसरों से तारीफ सुनने की. It gave her no delight,
और अब उसको कोई डिलाइट, कुछ खुशी नहीं मिल रही थी। टू सिंग इन टू द नाइट ऑल अलोन, पूरी रात गाना अकेले। ऑन द अदर हैंड, और दूसरी तरफ, द फ्रॉग स्कोल्डेड हर, वो फ्रॉग उसको स्कोल्ड करता है, उसे डांटता रहता है। व्हेन द अर्निंग बिगन टू फॉल, जब उसकी कमाई कम होने लगती है। He urged her to puff her lungs, वो कहता है कि तुम अपने लंग्स में और हवा भरो और फिर तेज आवाज में गाओ। टू फॉलो द फैशन ऑफ द स्टेज, और जिस तरीके से स्टेज पर गाना चाहिए वैसे गाओ। एज द नाइटिंगेल ट्राई टू सिंग लाउडली, और जब नाइटिंगेल जोर से गाने की कोशिश करती है, शी बर्स्ट ऑफ पेन, उसकी नसें फट जाती हैं, एंड डाइड, और वो मर जाती है। सो द फ्रॉग वंस मोर sang एट नाइट इन बिंगलबॉग, और फिर एक बार फिर से फ्रॉग बिंगलबॉग के अंदर अकेला गाता है, अपने गीत को गाता है, एंड अनरिवील्ड, बिना किसी के रोके हुए। दिस वाज द समरी ऑफ द फ्रॉग एंड द नाइटिंगेल by Vikram Seth. I hope you like it. If you like, don't forget to press the like button and subscribe the channel. Thank you.